सेटिंग बटन 1 टाइम, ठीक है। तो ये इसमें शेड्यूल सेटिंग है, हीटिंग मोड है, ऑटोमेटिक चेंज ओवर सेटिंग है, ठीक है। टेम्परेचर लिमिट सेटिंग है, सिंपल इंटर लॉक है। अब हमें इसकी मेन फैक्ट्री सेटिंग में जाना अंदर। तो उसको जाने के लिए हम एक शॉर्ट फॉर्म बोलते हैं, उसको बोलते हैं अल्फ़ा। क्या बोलते हैं? अल्फ़ा। हाँ, 1 2 3 4, 1 2 3 4। क्रॉस हो गया? नो। 1 2 3 4 नहीं हुआ? 1 2 3 4, ये अल्फ़ा नहीं बन रहा है, तभी नहीं हो रहा है। 1 2 3 4, 1 2 3 4 नहीं हुआ? 1 2 3 4 नहीं हुआ? स्टॉप। खुल गया? हो गई मेन सेटिंग लॉगिन, सर्विस सेटिंग। और इसके अंदर में क्या है? इसके अंदर सर्विस लॉगिन, इसके अंदर डलता है पासवर्ड। क्या डलता है? पासवर्ड। वो मैं जो भी डाल दूंगा बस चुपचाप से। खुल गया? एससी मोड। स्टॉप कर लो, फ़ोन आ रहा है एक मिनट।